दोस्तों आजकल बहुत से लोगों के फ़ोन में साउंड की दिक्कत आ रही है, यानी कि जो फ़ोन के अंदर स्पीकर लगा है वो धीरे धीरे आवाज़ कम होते होते एकदम ही कम हो जाता है, आवाज़ ही नहीं आता। और ये प्रॉब्लम ना आजकल बहुत से लोगों के साथ हो रहा है। महंगे से महंगे फ़ोन के अंदर ये दिक्कत आ रही है कि फ़ोन के अंदर से आवाज़ आना धीरे धीरे कम होते होते एकदम ही कम हो जाता है। यानी आप वीडियो देखते हो लेकिन उसका आवाज़ नहीं आता, फिर आपको हेडफोन ईयरफोन लगाना पड़ता है। अगर आपके फ़ोन में भी ये दिक्कत आ रहा है तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसे सेटिंग बताऊंगा जो आपके फ़ोन के अंदर दिए हैं, जो आपके फ़ोन के स्पीकर की जो साउंड प्रॉब्लम है उसे ठीक कर देगा और आपके फ़ोन की स्पीकर को एकदम नए जैसा बना देगा और काफ़ी अच्छी क्वालिटी में आपके फ़ोन के स्पीकर से जो है साउंड आनी शुरू हो जाएगी। समझ रहे हो? इसके लिए दोस्तों बस आपको करना क्या है, कुछ हिडन सेटिंग अपने फ़ोन में करना होगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे आप अपने फ़ोन की स्पीकर को ठीक करेंगे तो उसके लिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन की स्पीकर को ठीक करेंगे। जो आपके फ़ोन की स्पीकर के अंदर से आवाज़ नहीं आ रहा है उसे आप कैसे सही करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, अपने फ़ोन में सबसे पहले जो सेटिंग दिया होता है इसे ओपन कर लेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद अब यहाँ पर कुछ हिडन सेटिंग करना पड़ेगा जिससे आपके फ़ोन की स्पीकर से वापस से पहले जैसा साउंड आनी शुरू हो जाए, ठीक है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर एक सेटिंग सबके फ़ोन में मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, ठीक है। ये सेटिंग सबके फ़ोन में होता है तो टेंशन मत लेना, बस आपको इसी वाले सेटिंग को ओपन कर लेना है। अब इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत से अलग अलग टाइप के सेटिंग देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर कोई गलत सेटिंग आपको नहीं करना है, वरना जो आवाज़ थोड़ा बहुत आ रहा है वो भी बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सेटिंग मैं आपको बताऊँगा बस उसे ही आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट। और दोस्तों एक ज़रूरी बात बता देना चाहता हूँ कि लास्ट में मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपने फ़ोन की स्पीकर को और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का साउंड ले सकते हैं, ठीक है। तो वो ट्रिक मिस मत करना, उसे भी आप देख कर जाना, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर बंद होगा, उससे दोस्तों आपको ऑन करना है। जिसमें सबसे पहले यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस, ये सेटिंग दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर बंद होगा तो इसे आपको यहाँ से टर्न ऑन कर देना है। इसे ऑन करने का फ़ायदा दोस्तों आपके फ़ोन के स्पीकर से काफ़ी क्लियर और एचडी साउंड आनी शुरू हो जाता है। जो दोस्तों बंद हो गया था, आवाज़ आना कम हो गया था, वो प्रॉब्लम ठीक हो जाता है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का साउंड आता है, ठीक है। तो ये सबसे पहला सेटिंग यहाँ से ऑन कर देंगे। इसे ऑन करने के बाद डायरेक्टली दोस्तों आपको नीचे आना है एडेप्ट साउंड के अंदर। तो ये सेटिंग के ऊपर आप क्लिक करेंगे सबसे पहले। ये सेटिंग भी दोस्तों यहाँ से बंद होगा तो इसे आपको बंद करके नहीं रखना है, इसे आपको यहाँ से टर्न ऑन करना है। ऑन करने के साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है अंडर 30 ईयर्स से लेकर ओवर 60 ईयर्स ओल्ड तक, ठीक है। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, ओवर 60 ईयर्स ओल्ड ये वाला जो सेटिंग है इसके ऊपर इसे क्लिक कर देना है। इससे दोस्तों क्या होता है, ये आपके फ़ोन की स्पीकर को बहुत ज़्यादा बूस्ट कर देता है और जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे आपको काफ़ी अच्छा साउंड आपके फ़ोन की स्पीकर से मिलना शुरू हो जाता है। समझ रहे हो? तो ये सेटिंग भी दोस्तों आप यहाँ से टर्न ऑन कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या सेटिंग करना है आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों यहाँ पर एक और सेटिंग आपको टर्न ऑन करना है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर जो दिया है ना बूस्ट डायलॉग, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये सेटिंग भी आपके फ़ोन के अंदर बंद होगा, जिसमें दोस्तों बताया गया कि अगर आप इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो जो वीडियोस आप देखते हैं जिसमें बैकग्राउंड की वॉइस की वजह से आपको मतलब कि सही क्वालिटी का साउंड नहीं आता है, तो वो चीज़ भी दोस्तों यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। यानी कि अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो काफ़ी एचडी क्वालिटी में दोस्तों आपको साउंड मिलेगा। तो ये सेटिंग भी आपको यहाँ से टर्न ऑन कर देना है, ठीक है। इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों अब आपको होम पेज पर चले आना है, ठीक है। अब इतना सेटिंग करते ही आपके फ़ोन की स्पीकर से काफ़ी अच्छी क्वालिटी का साउंड आना शुरू हो जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आपने इतना सेटिंग कर लिया और आपके फ़ोन के स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है, वापस से सेम दिक्कत आ रहा है, तो अब दोस्तों मैं आपको एक कमाल की ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर से एकदम नए जैसा आपका नया स्पीकर था वैसा आवाज़ आ रहा था वैसा आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन के अंदर गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर दोस्तों एक वॉल्यूम बूस्टर ये ऐप अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये ऐप काफ़ी कमाल का है। यहाँ पर आप इसके डाउनलोड्स वगैरह भी देखेंगे तो भाई 5 करोड़ से ज़्यादा लोग इसे डाउनलोड कर रखे हैं। तो इतने लोगों ने डाउनलोड किया है तो ये वर्क करता है, तभी डाउनलोड किया होगा, है ना। तो आप प्ले स्टोर से इसे इंस्टॉल कर लेना, जिसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है।
परमिशन को यहाँ पर अलाउ करना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो ये पूरा स्क्रीन पर ओपन नहीं होता, यहाँ पर छोटा सा एक आप देखेंगे ना नीचे की तरफ यहाँ पर पॉपअप टाइप का ये ओपन होकर आ जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो सेटिंग का ऑप्शन दिया है, सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और सेटिंग्स के अंदर चले आना है। यहाँ पर दोस्तों ये दोनों टिक मार्क आप ऑटोमेटिकली रहेगा, तो इसे आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। मैक्सिमम अलाउड बूस्ट के ऊपर क्लिक करना है, इसे 60% से ज़्यादा नहीं करना है, इसे 60% पर आपको रखना है, इस बात का ध्यान रखना। ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ पर कर लेंगे। जिसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, एक वॉल्यूम का दोस्तों आप कितना भी इसे फुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर ये जो नीचे बूस्ट का सेटिंग दिया है ना, इसे सबसे पहले आपको क्या करना है 20% पर सेट करना है। ठीक है, 20% पर करने के बाद अपने फ़ोन के स्पीकर में, अपने फ़ोन में मतलब कोई भी वीडियो या फिर कोई भी म्यूज़िक चला देना है। जिससे दोस्तों होगा क्या, आपको आवाज़ का पता चलेगा कि इस सेटिंग से आपके फ़ोन में कितना ज़्यादा आवाज़ बढ़ा है। ठीक है, अगर 20% पे काफ़ी अच्छा आवाज़ आने लग गया है तो इसे आगे नहीं बढ़ाना है, लेकिन अगर 20% पे भी नहीं आवाज़ आ रहा है तो थोड़ा थोड़ा करके आप इसे बढ़ाएंगे। ठीक है, थोड़ा थोड़ा बढ़ाकर आप चेक करेंगे कि कितना आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ आ रहा है। सडनली आपको इसे पूरा फुल नहीं करना है, नहीं तो हो सकता है आपके फ़ोन के स्पीकर डैमेज हो जाए, तो इस बात का ध्यान देना है। ठीक है, यहाँ पर रिस्क नहीं लेना है, आपको थोड़ा थोड़ा करके इसे बढ़ाना है और अपने फ़ोन के स्पीकर से कोई भी वीडियो हो गया, ऑडियो हो गया, उसे प्ले करके सुनना है कि कितना ज़्यादा आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ आना शुरू हो गया। जितना दोस्तों आपको लगे कि अब ठीक आ रहा है तो उधर ही मतलब कि इसे रोक देना है, उसके आगे नहीं जाना है। समझ गए? तो ये कुछ ट्रिक है जिससे दोस्तों आप अपने फ़ोन के स्पीकर को सही कर सकते हैं। वापस आपके फ़ोन के स्पीकर से जो साउंड है वो आना शुरू हो जाएगा अच्छी क्वालिटी का। ठीक है, तो जैसे जैसे मैंने आपको बताया है वैसे आप इसे ट्राई कर सकते हैं। हो सकता है आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो नए जैसा काम करना शुरू कर दे। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।